ये स्कोडा कैलाक व्हीकल हमारे पास आई हुई है और इसका कंप्लेंट है फ्रंट एलएस साइड का विंडो ग्लास ओपनिंग एंड क्लोजिंग में अब नॉर्मल नॉइज़ आता है अंदर के साइड से गट करके, डोर पैनल के अंदर के साइड से। ये दिखा रहा हूँ कंसर्न स्टेटस। यही नॉइज़ है, अब नॉर्मल नॉइज़ आ रहा है। फ्रंट एलएस साइड का विंडो लिफ्टर मैकेनिज्म रिप्लेस हुआ है असेंबली, और रिप्लेस होने के बाद कंसर्न रिजॉल्व हो चुका है। ये दिखा रहा हूँ कंसर्न का स्टेटस। गिलास मिडल पोजीशन पे डाउन कर रहा हूँ, देखिए कोई भी नॉइज़ नहीं आया कंप्लीट डाउन होने पे। अब अप कर रहा हूँ और डाउन कर रहा हूँ, देखिए कोई भी अब नॉर्मल नॉइज़ नहीं आ रहा है अंदर के साइड से। देखिए कोई भी अब नॉर्मल नॉइज़ नहीं आ रहा है अंदर के साइड से। गिलास ओपनिंग एंड क्लोजिंग में कंसर्न रिजॉल्व हो चुका है।